आपण माने तो छतु तरकारी बनेकी खाइथिबे किंतु थरे आपण माने एही उपाय बनेकी देखंतु खाया पे भारी स्वादिया लगे। रुटी परोटा भात आपण माने सबुथिरे याकू खाइ परिबे। आउ एही छतु तरकारी रेसिपीटी जदि आपण मानकु भल लगे ताले प्लीज निश्चित वीडियो को लाइक करिवे, चैनल को सब्सक्राइब करिवे। तो चलंतु आ डेरी न करी स्टार्ट करने बा आज रे रेसिपी। नमस्कार, जय जगन्नाथ। मो प्रज्ञा आपण मानकु स्वागत करछु मो यूट्यूब चैनल प्रज्ञास डेस्टिनी को। तो चलंतु आ डेरी न करी स्टार्ट करने बा आज रो एही सुंदर आ सहज छतु तरकारी। तो एठी देखंतु मो बाडीरु फ्रेश छतु जोटा कि कुट्टा रे हुए, तो सेही छतु को मो एठी बाडीरु नै आछि किछि छतु। तो आपण माने देखबते केते बढ़िया सुंदर भाबे हेछि छतु। तो चलते या आम छोट छोट पीसेस रे एमती कट करना बा एमती हाथ में छिड़े ना। आपण मैंने चाहिए छुरी किंबा पनी की साहाय्य इजिली या एमती छोट छोट पीसेस करेंगे। तो ये देखो सब छतु को मुझे छोट छोट पीसेस कर सारी आपको भल भाव मु 2 ରୁ 3 थर भल भाव धोई सारा पर तो ये कौन करवा ना अल्प टिके हलदी गुंड देकी पानी रे आम रेस्ट करना। तो आपण मैंने जितेबले भी छतु तरकारी बनाऊँ निश्चित हलदी पानी रे किछि टाइम एमती रेस्ट करनी या साइड करदे जी नेक्स्ट प्रोसेस को। तो ये देखो गैस रे कड़े बसई नहीं आउ एबे कड़े गरम हुआ पर अल्प किछि मुठी दे दीची बेसन। तो 2 ରୁ 3 ଚାମଚ मुठी दे दीची बेसन। तो बेसन को प्रथमे एमती किछि टाइम भाजी नबा सुखिला। तो माने जेताले कंचा स्मेल पळेबा पर्यंत आमे किछि सेकेंड बस भाजी नबा। तो एठी माने भलो भाबे हमरो बेसनटी भाजी हो गलानी, बढ़िया स्मेल आसी गलानी। तो एबे गैस रो फ्लेम को बिल्कुल ऑफ कर दबा को साइड कर नबा जिबा नेक्स्ट प्रोसेस को। तो एठी देखंतु किछि टाइम मो हळदी पानी रे रेस्ट करनेथली। तो तापर छत्तु को मु भलो भाबे चिपुड़ी के एठी नै जाईची। आ तापर आमे जो बेसन को भाजी के रखिले तो से बेसन को एठी दे दबा। गोटे छोटो चामच हळदी गुंड, गोटे छोटो चामच लंका गुंड, आपण माने चाहिले एठी काश्मीर लंका गुंड भी यूज कर परिबे। तो गोटे बड़ चामच मु एठी दे देची अदा रसुण रो छेचा, आपण माने चाहिले याको पेस्ट करके भी दे परिबे। तो तापर एठी देखंतु गोटे बड़ टमाटो को मु एमती पीसेस रे काटी नेची। तो एबे ता ऊपर आमे किछि दे दबा सोरिष तेल। तो 2 ରୁ 3 ଚାମच मु एठी सोरिष तेल दे देची। तो एबे याको हाथ रे भलो भाबे एमती मिसे नबा बा याको मैरिनेट करके साइड कर दबा। तो एठी देखंतु हाथ रे भलो भाबे मिसे नबा, किछि भी पानी दबानी कहीं ना छतुरे मॉइस्चर थाए। तो से बिल्कुल पानी दबानी, बास एमती सुखिला मिसे नबा। तो याकू एबे कवर कर दबा जिबा नेक्स्ट प्रोसेस को। तो एठी देखंतु गैस रे मु कड़े बसे की तेल को दे देथली। तो तेल गरम होवा परे पियाज को 4 पीसेस करके हाथ रे खोली के एमती किछि सेकंड एमती भाजी नबा। तो एठी देखंतु गैस रे फ्लेम को मीडियम रे रखी कि पियाज को हल्का भाजी नबा। तो एठी देखंतु पियाज एठी माने भाजी हे गलानी। तो एबे याकू प्लेट को काढी नबा। तो सेई सेम कड़ाई रे तेल थिला। तो से लगी मु एठी आउ किछि आलू को एठी दे देछि। गोटे बड़ आलू को छोट छोट पीसेस रे काट नेछि। तो आलू को भी आमे किछि सेकंड एमती भाजी नबा। तो एबे कवर कर दबा, टिक्के माने हल्का आलूटा को सिझिबा को दबा। तो एठी देखंतु जेतेबेले एमती गोल्डन कलर हे जिवो आ आलूटा पाखा पाखी 50% सिझी जिवो। तो सेते पर्यंत आमे आलू को भाजी नबा। तो एबे आलू को भी साइड कर नबा, गोटे प्लेट को बाहर कर नबा। तो एबे सेई सेम कड़ाई रे दे दबा सोरिष तेल। तो सोरिष तेल रे छतु तरकारी खाया पे बहुत ही स्वाद लगी था। तो एबे किछि नै जिबा गरम मसला जेमति कि अल्प किछि गोटा जीरा, किछि पंच फुटण, गोटे सुखिला लंका, 2टी लवंग आ गोटे छोट खंडे नै जिबा दालचीनी। तो से सब को तेल गरम होवा पर दे दबा। देखिबे बहुत बढ़िया गोटे बास्ना आसीबो तेल रु। तो ता फ्लेवरटा सब आसी जिवो गरम मसला रो सब फ्लेवर गुडाक। तो तापरे आमे दे दबा गोटे पियाज को छोट छोट काटी मु दे देथिले। पियाज एठी भाजी हे गलानी। तापरे गोटे छोट टमाटो को काटी के एठी दे दबा। तो पियाज आ टमाटो को एमति किछि सेकंड भाजी नबा। तो टमाटो को टिके सॉफ्ट हवा को दबा। तो एठी देखंतु टमाटो एठी हमर सॉफ्ट हे गलानी। तो बे गैस फ्लेम को बिल्कुल लो कर दबा। आ एठी गोटे छोट चामच दे दबा धनिया पाउडर, गोटे छोट चामच हळदी गुंड, गोटे छोट चामच लंका गुंड। काहे ना हमें छतुरे भी मैरिनेट करके रखिथिले। तो बेसी यूज करबानी, अल्प टिके टिके गुंड मसला को दबा। आ अल्प टिके पानी देके गुंड मसला को भल भाबे एठी किछि टाइम कसी नबा। तो तापरे एठी देखंतु आलू को जो हम भाजी के रखिथिले। तो आलू को एठी दे दबा। तो आलू को देके एमती किछि टाइम एमती मिक्स कर नबा। तो गैस रो फ्लेम को एठी हमें मीडियम रे रखिबा। तो एठी देखंतु आलू को मु एठी किछि सेकंड एपट सेपट कर नेछि। तो तापरे हमें जो छत्तु को मैरिनेट करके रखिथिले। तो छत्तु को एठी ऐड कर दबा। आ एठी स्वाद अनुसार दे दबा लूण। तो तापरे गैस रो फ्लेम को मीडियम टू हाई रे रखिकी आमे किछि टाइम को कसी नबा। तो पाखापाखी 2 मिनिट मुठी छत्तु को भल भाबे कसी नेबी। तो जेहेतु आमे बेसन देथिले तो तळु लागिबार चांसेस थाए। तो आपण माने केयरफुली एपट सेपट करके किछि टाइम एमती कसी नियंतु। तो एठी पाखापाखी 2 मिनिट मु भल भाबे कसी नेछि। तो एठी देखबाते तळु टिक्के माने लागि जाउची। तो सेथि लागि आपण माने गैस रो फ्लेम को टिक्के लो करके याको भी कसी परिबे। तो एठी देखंतु मको भल भाबे कसी साइलेनी। आ देखबाते बहुत बढ़िया गोटे लुक आसी गलानी। छतुटा हमर मोड़ी गलानी।
ଛତୁରେ ଏଠି ପାଣି ରିଲିଜ୍ ହେଇଗଲାଣି ଆଉ ଭଲ ଭାବେ ଛତୁ ବି ଏଠି ଆମର କଷି ହେଇଗଲାଣି। ତ ଏବେ କ'ଣ କରିବା ନା ଆମେ ଆବଶ୍ୟକ ଅନୁସାରେ ଦେଇଦେବା ପାଣି। ତ ଆପଣମାନେ ଯେତେ ପରିମାଣର ମାନେ କ୍ୱାଣ୍ଟିଟି ବନେଇବାକୁ ଚାହୁଁଛନ୍ତି ଝୋଳ ସେଇ ହିସାବରେ ପାଣି କମ୍ କିମ୍ବା ବେଶୀ ବି କରିପାରିବେ। ତ ଏଇଠି ଦେଖନ୍ତୁ ମୁଁ ପ୍ରଥମେ ଗୋଟେ ଛୋଟ ଗିନା ପାଣି ଦେଇଥିଲି ତ ଏଠି ମୋତେ ଟିକେ ପାଣି କମ୍ ଲାଗିଲା ତ ଆଉ ଟିକେ ପାଣିକୁ ଦେଇକି ୟାକୁ ମିକ୍ସ କରିନେବା ଆଉ ଗ୍ୟାସ୍ର ଫ୍ଲେମ୍କୁ ଲୋ ଟୁ ମିଡ଼ିୟମ୍ରେ ରଖିକି ୟାକୁ କଭର୍ କରିନେବା। ତ କଭର୍ କରିବା ପୂର୍ବରୁ ପ୍ରଥମେ ମାନେ କଡ଼େଇର ଚାରିପଟ ଭଲ ଭାବେ କ୍ଲିନ୍ କରିନିଅନ୍ତୁ। ତ ତାପରେ ଏଠି ଦେଖନ୍ତୁ ମୁଁ କଭର୍ କରିନେଇଛି। ତ କଭର୍ କରିକି ଏଇଠୁ 5ରୁ 7 ମିନିଟ୍ ଏଠି ହେଇଗଲାଣି। ତ ଏବେ କଭର୍ ଖୋଲିକି ଚେକ୍ କରିବା। ଗ୍ୟାସ୍ର ଫ୍ଲେମ୍କୁ ମୁଁ ବିଲକୁଲ ଲୋ କରିଦେଇଥିଲି ଆଉ ଏଇଟା ବହୁତ ବଢ଼ିଆ ଗୋଟେ ବାସ୍ନା ଆସୁଛି ତରକାରୀର। ଛତୁ ତରକାରୀ ଏଠି ଆମର ବିଲକୁଲ ହେଇଗଲାଣି। ତ ତାପରେ ଆମେ ଯେଉଁ ପିଆଜକୁ ଭାଜିକି ରଖିଥିଲେ ଏଠି ଦେଇଦେବା ଆଉ ଗୋଟେ ଛୋଟ ଚାମଚ ଦେଇଦେବା ଗରମ ମସଲା। ତ ତାପରେ ୟାକୁ ଏମିତି ମିଶାଇ ନେବା। ତ ଏଠି ଦେଖିବା ତ ଏଇଟା ଟିକେ ଏମିତି ପାଣିଆ ଦେଖାଯାଉଛି କିନ୍ତୁ ଯେତେବେଳେ ଏଇଟା ବିଲକୁଲ ଥଣ୍ଡା ହେଇଯିବ ପୁରା ବହଳିଆ ହେଇଯିବ କାହିଁକିନା ଆମେ ମାନେ ବେସନରେ ମ୍ୟାରିନେଟ୍ କରିଥିଲେ ଛତୁକୁ ତ ଏତିକି ପାଣିଆ ହିଁ ପରଫେକ୍ଟ। ତ ଏଠି ଦେଖନ୍ତୁ ମୁଁ ୟାକୁ ଟିକେ ବାସ୍ ମିକ୍ସ କରିନେବା ତାପରେ ଗ୍ୟାସ୍ର ଫ୍ଲେମ୍କୁ ବିଲକୁଲ ଅଫ୍ କରିଦେବା ଆଉ ୟାକୁ କଭର୍ କରିନେବା ଆଉ ଥଣ୍ଡା ହେବାକୁ ଛାଡ଼ିଦେବା। ଥଣ୍ଡା ହେବା ପରେ ଆମେ ସର୍ଭ କରିବା। ତ ଏଠି ଦେଖନ୍ତୁ ମୁଁ ଗ୍ୟାସ୍ର ଫ୍ଲେମ୍କୁ ଅଫ୍ କରିକି କଭର୍ କରିନେଇଛି। ତ ବିଲକୁଲ ଥଣ୍ଡା ହେବା ପରେ ମୁଁ ଆପଣମାନଙ୍କୁ ତରକାରୀର ଲୁକ୍ଟା ଦେଖାଉଛି। ଆପଣମାନେ ଦେଖିପାରୁଥିବେ କେତେ ବହଳିଆ ଅଛି ବିଲକୁଲ ବି ମାନେ ବେଶୀ ପାଣିଆ ନାହିଁ। ତ ଏମିତି ଛତୁ ତରକାରୀ ଆପଣମାନେ ରୁଟି ପରଟା ପୁରୀ ସବୁଥିରେ ଖାଇପାରିବେ କିମ୍ବା ଗରମ ଗରମ ଭାତ ସହିତ ବି ୟାକୁ ଖାଇପାରିବେ। ବିଶ୍ୱାସ କରନ୍ତୁ ଖାଇବା ପାଇଁ ବହୁତ ହି ସୁଆଦିଆ ଲାଗେ। ଆଶା କରୁଛି ଆପଣମାନଙ୍କୁ এই ଛତୁ ରେସିପିଟି ନିହାତି ଭଲ ଲାଗିଥିବ। ଯଦି ଭିଡ଼ିଓଟି ଭଲ ଲାଗିଥାଏ ତାହେଲେ ପ୍ଲିଜ୍ ଭିଡ଼ିଓକୁ ଲାଇକ୍ କରନ୍ତୁ ଆଉ ଯଦି ଚ୍ୟାନେଲରେ ନୂଆ ଅଛନ୍ତି ତାହେଲେ ପ୍ଲିଜ୍ ସବସ୍କ୍ରାଇବ୍ କରିନିଅନ୍ତୁ। ତ ପୁଣି ଦେଖା ହେବ ଆଉ ଗୋଟେ ନୂଆ ରେସିପି ସହିତ। ସେଥି ପର୍ଯ୍ୟନ୍ତ ରହୁଛି ନମସ୍କାର, ଜୟ ଜଗନ୍ନାଥ।